अस्सलाम वालेकुम जी। तो अभी हम निकल पड़े हैं स्कर्दू की तरफ। सुबह सुबह आपको दिखाई थी अपल कचूरा लेक। और उसके बाद हम अपने रिजॉर्ट पे वापस आके तैयारी वगैरह की और अभी हम स्कर्दू की तरफ जा रहे हैं। ये स्कर्दू रोड आप देख सकते हैं, 19 किलोमीटर है यहाँ से कचूरा विलेज से स्कर्दू का रास्ता। और ये देखें लेफ्ट साइड पे स्कर्दू एयरपोर्ट की फेंसिंग स्टार्ट हो गई है। ये लेफ्ट साइड पे जो है वो स्कर्दू एयरपोर्ट आ गया। ऑलरेडी हम आ गए हैं स्कर्दू सिटी। हमने ऑलमोस्ट थोड़ा सा रह गया स्कर्दू, उधर पहुंच के तो फिर डिसाइड करते हैं कि क्या किधर जाना है हम लोगों ने। जी, तो हमने स्कर्दू सिटी क्रॉस कर लिया। लेफ्ट साइड पे आप देख सकते हैं कि कोल्ड डेजर्ट है हमारे। और हम लोगों ने इरादा किया है कि मंथोका वाटरफॉल देखने के लिए जाते हैं। और मंथोका वाटरफॉल जिस जगह पे हम अभी हैं इधर से 35 किलोमीटर उसका डिस्टेंस है। ये देखें कोल्ड डेजर्ट आपको एक दफ़ा दोबारा से नज़र आ रहा है, सफरंगा डेजर्ट जिसको कहते हैं। चलें जी, मिलते हैं फिर मंथोका वाटरफॉल पे। अभी चल रहे हैं, रास्ते के नज़ारे देखते रहें। दरमियान में काफ़ी खूबसूरत विलेज आ रहे हैं। ये अभी देखें आप, काफ़ी ग्रीन कलर का विलेज है। अभी हमारा जो जंक्शन था उसको हमने अभी क्रॉस किया, जो कि एक साइड पे शीगर की तरफ जा रहा था। और शीगर की तरफ जाते हुए कोल्ड डेजर्ट का स्पॉट आता है और हम मंथोका की तरफ निकल पड़े। और यही रास्ता आगे जाओ जाके K2 बेस कैंप की तरफ जाता है। Oh Allah, Lord of East and the Lord of the West. Oh Allah, Ya Rabbi, Ya Allah. And the herbs and the trees do prostrate to him, and the heaven he raised it high, and he made the balance that you may not be inordinate in respect of measure, and the earth he has set it for living creatures. Oh Allah, Lord of East and the Lord of the West. Oh Allah, Ya Rabbi, Ya Allah. Therein हमने ऑलमोस्ट 10 किलोमीटर का सफ़र तय कर लिया है उधर जाते हुए मंथोका वाटरफॉल। लेकिन काफ़ी गर्म मौसम है, बहुत ही ज़्यादा गर्म है मौसम। और यहाँ के मकामी लोग बता रहे हैं कि ये फर्स्ट टाइम है इतने टाइम के बाद कि यहाँ का वेदर इतना ज़्यादा हॉट है। और बाकी यहाँ देखें कितने ज़्यादा खुश्क पहाड़ हैं। और अभी पहाड़ों पे मौसम का अंदाज़ा इस वजह से भी लगाया जा सकता है कि पहाड़ों के ऊपर कोई बर्फबारी वगैरह नहीं हुई, कोई बर्फ वगैरह नहीं नज़र आ रही। और नॉर्मली इस साइड पे आया जाए तो ये जो ऊंचे पहाड़ हैं इनके ऊपर बर्फ आपको मिलती ही मिलती है, लेकिन इस टाइम पे नहीं नज़र आ रही। fruit and palms having shaded clusters, the grain with its husk and fragrance. He has made the two seas to flow freely so that they meet together. Oh Allah, oh Allah, Lord of East and the Lord of the West. Oh Allah, Ya Rabbi, Ya Allah. Oh Allah, Ya Rabbi, oh Allah, Ya Rabbi. Oh Allah, Ya Rabbi, Ya Allah. जी, कैसे हैं सब? ठीक है। हम आज मंथोका वाटरफॉल की तरफ जा रहे हैं। सुबह से पहले अपल कचौरा गए थे, उधर से निकले, नाश्ता वगैरह किया। अब मंथोका वाटरफॉल की तरफ जाएंगे। मेरे पीछे सिंधी चेक करें, अच्छी सिंधी है लेकिन बहुत ज़्यादा गर्मी है स्कर्दू के अंदर। अभी हमें फील हो रहा है कि हमने इस मौसम में आके गलती कर दी है, बहुत ज़्यादा गर्मी है। जी, हमने थोड़ा रेस्ट किया है, गाड़ियों को भी थोड़ा रेस्ट दिया है क्योंकि हमारी दूसरी गाड़ी काफ़ी पीछे रह गई थी। आप ये चेक करें पीछे का मंजर।
और इंडस रिवर राइट साइड पे आप देख सकते हैं। ये अभी हम लोग मंथोका वाटरफॉल की तरफ जाते हुए अभी हमने जंक्शन आया था, उधर से राइट टर्न की है, सीधा जाते तो वो K2 बेस कैंप की तरफ जा रहा था। और यहाँ पे ये वाली सड़क जो है वो नहीं बनी है अभी, इसी वजह से जगह दरमियान में पैचेस बचे हुए हैं और साइड पे अभी फेंस भी नहीं लगी। तो ऑलमोस्ट हाफ डिस्टेंस हमने कवर कर लिया है मंथोका वाटरफॉल का, और देखें आगे दिखाते हैं आपको इंशाल्लाह। Oh Allah, Lord of East and the Lord of the West. Oh Allah, Ya Rabbi, Ya Allah. And the herbs and the trees do prostrate to Him, and the heaven He raised it high, and He made the balance that you may not be inordinate in respect of measure, and the earth He has set it. यहाँ पे अभी आसार शुरू हो गए हैं कि आगे कोई वाटरफॉल है। राइट साइड पे आपको छोटी सी स्ट्रीम नज़र आ रही होगी, और बहुत छोटी भी नहीं है, ठीक है, उसमें पानी का फ्लो काफ़ी तेज़ है, तो वाटरफॉल आगे करीब ही है। तो बाकी आप रास्ता चेक करें कि कितना खूबसूरत रास्ता है, और बड़ा एक्साइटेड हूँ मैं ये वाटरफॉल देखने के लिए। आज तक वीडियोस वगैरह में भी देखी है। ये चेक करें, राइट साइड पे आपको नज़र आ रहा होगी स्ट्रीम, और ये सामने वो सेंटर में उधर है वाटरफॉल, इसका मंथोका वाटरफॉल। Oh Allah, oh Allah, Lord of East and the Lord of the West. Oh Allah, Ya Rabbi, Ya Allah. Oh Allah, Ya Rabbi, oh Allah, Ya Rabbi, oh Allah, Ya Rabbi, Ya Allah. ये जी हम आ गए हैं वाटरफॉल के बहुत ही करीब आ गए हैं। अभी ये आप तक लेफ्ट साइड पे गाड़ियां पार्किंग स्टार्ट हो गई है। ये लोगों ने जो रोड के साथ पार्किंग लगाई हुई है, और वैसे आगे इसकी अपनी पार्किंग भी मौजूद है। ये चेक करें जी, ये मंथोका वाटरफॉल पे पहुंच चुका हूँ। काफ़ी पानी ऊपर आ रहा है, क्या खूबसूरत अफ्तार है। ये ऊपर देखने का सारा पानी मेरे स्क्रीन पे आ रहा है, और क्या तेज अफ्तार है ये। तो शायद रिकॉर्डिंग के बाद ना हो रही हो, काफ़ी ज़्यादा शोर है, तो मैं डब करने की कोशिश करूँगा। अब ये चेक करें, मैं पूरा भीग चुका हूँ माशाल्लाह। क्या वाटरफॉल है, सुभान अल्लाह तेरी कुदरत। ये चेक करने नहीं, मैं सस्पेंस ब्रिज पे आ गया हूँ। काफ़ी हिल जुल रहा है ब्रिज।
चले जी, मैं अपने डे 4 के सेकंड पार्ट को यहाँ पे ब्लॉग पेंड करता हूँ। उम्मीद करता हूँ आपको मेरा ब्लॉग पसंद आया होगा, लोकेशन पसंद आया होगी। तो उम्मीद करता हूँ कि आप वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करेंगे चैनल को, और दुआ में याद रखिएगा। मिलते हैं फिर अगले ब्लॉग में डे 5 के साथ।